हेलो फ्रेंड्स, मैं फिर से हाजिर हूँ एक नए रेसिपी के साथ। आज हम बनाएंगे ड्राई फ्रूट्स का लड्डू और इसमें हम शुगर बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे और इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और आपको अगर ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ आप लाइक ज़रूर करें और कमेंट भी ज़रूर करें। तो आइए हम बनाना शुरू करते हैं ड्राई फ्रूट्स का लड्डू। फ्रेंड्स, लड्डू बनाने के लिए मैंने लिया है 100 ग्राम बड़ा बादाम, 100 ग्राम काजू, 60 ग्राम पिस्ता, 80 ग्राम किशमिश, 80 ग्राम खजूर। आप चाहे तो और भी ड्राई फ्रूट्स यूज़ कर सकते हैं, जैसे अखरोट आप ले सकते हैं, नारियल ले सकते हैं, कितना भी कुछ भी ड्राई फ्रूट्स आप यूज़ कर सकते हैं। तो आइए हम बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, लड्डू बनाने के लिए जो हमारे सारे ड्राई फ्रूट्स हैं, सबसे पहले हम उसे थोड़े से घी में फ्राई करेंगे। तो ये मेरा पैन ऑलरेडी गर्म हो चुका है और इसमें हम थोड़ा सा घी डालेंगे। तो ये मेरा घी जो है वो गर्म हो गया है। इसमें हम सारे ड्राई फ्रूट्स डाल के थोड़ी देर फ्राई करेंगे। इसे हम हल्का थोड़ा ये ब्राउन होने तक हम इसे फ्राई करेंगे, ताकि जब हम ये ठंडा हो जाए और जब हम इसे ग्राइंड करें तो ये अच्छे से ग्राइंड हो जाए। फ्रेंड्स, ये मेरा लगभग टू मिनट मैंने इसे फ्राई करा है और ये बिल्कुल रेडी हो गया है। मैं अब गैस ऑफ कर दे रही हूँ और इसे थोड़ा ठंडा होने देते हैं। जब ये ठंडा हो जाएगा फिर मैं इसे ग्राइंड करूँगी। तो इसे हम थोड़ा देर 1 से 2 मिनट ठंडे होने के लिए छोड़ देते हैं। तो फ्रेंड्स, ये मेरा जो ड्राई फ्रूट्स है वो ठंडा हो चुका है। अब मैं इसे ग्राइंड करूँगी। तो फ्रेंड्स, ये हमने ड्राई फ्रूट्स को ग्राइंड कर लिया है। आप चाहे तो थोड़े और मोटे भी ग्राइंड कर सकते हैं। तो अब हम ये किशमिश और खजूर को हम ग्राइंड करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये मैंने खजूर और किशमिश को भी ग्राइंड करके रेडी कर लिया है। अब हम ये जो हमारा किशमिश और खजूर का जो मिक्सचर है ग्राइंड करके जो हमने रखा है उसको इसमें हम ये जो ड्राई फ्रूट्स जो हमने ग्राइंड करके रखा है इसके साथ हम मिक्स करेंगे। हमारा दोनों मिक्सचर को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसमें मैंने थोड़ा सा घी भी डाला है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि जो हमारा ड्राई फ्रूट्स का मिक्सचर है और जो किशमिश और खजूर का मिक्सचर है वो दोनों अच्छे से मिल जाए। और हम थोड़ा सा और घी डालेंगे। अब हम इसे मिक्स करेंगे अच्छे से। तो फ्रेंड्स, ये हमारा जो सारा मिक्सचर है वो बिल्कुल अच्छे से मिक्स होकर के रेडी हो गया है। अब हम इसे इसका लड्डू हम बनाएंगे। तो आप बड़े छोटे जैसे भी चाहें आप वैसे लड्डू बना सकते हैं, इस तरीके से। तो फ्रेंड्स, बिना चीनी का ड्राई फ्रूट का लड्डू बनके बिल्कुल रेडी है। प्लीज़ आप अपने घर में एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, बनाइए, खाइए। और आपको अगर ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें, कमेंट भी ज़रूर करें। तो नेक्स्ट वीडियो के साथ मैं फिर से आऊँगी, तब तक के लिए धन्यवाद।